आई लीफ टी। ये एक साइंटिफिकली बैलेंस्ड हर्बल इनोवेशन है और इसे पाकिस्तान में फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। इस फॉर्म्युलेशन की ब्यूटी ये है कि ये तूत्सिया और आईवी लीफ का एक यूनिक कॉम्बिनेशन है। ये कॉम्बिनेशन अक्यूट और क्रॉनिक कफ, ब्रोंकाइटिस और थ्रोट इरिटेशन के लिए फौरी और कुदरती रिलीफ प्रोवाइड करता है। आई लीफ टी का हर्बल ब्लेंड साइंटिफिकली प्रूवन है। फॉर एग्जाम्पल, इसमें मौजूद आईवी लीफ और थाइम कफ इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी को कम करते हैं, जैसा कि रेस्पिरेशन जर्नल 2017 में हाईलाइट किया गया। साथ ही लिकोरिस और मालवा थ्रोट इरिटेशन और हॉर्सनेस को रिड्यूस करते हैं, और वायोला ओडोराता प्लस मोरिस निग्रा सिग्निफिकेंट म्यूकोलिटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट्स दिखाते हैं। ओवरऑल आई लीफ टी में 8 प्रूवन हर्बल इंग्रेडिएंट्स शामिल हैं, जैसे कि आईवी लीफ, तुत्सिया, लिकोरिस, मालवा। ये सब मिलकर रेस्पिरेटरी सिस्टम को सपोर्ट करते हैं, म्यूकस को थिन करते हैं और खांसी की इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी को कम करते हैं। आई लीफ टी का हर इंग्रेडिएंट अपना थेरेप्यूटिक रोल प्ले करता है और मिलकर पेशेंट को कॉम्प्रिहेंसिव रिलीफ देता है। इंडिकेशंस की बात करें तो आई लीफ टी हर टाइप के कफ के लिए आइडियल है, चाहे वो अक्यूट और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो, पोस्ट वायरल कफ हो या फिर एलर्जिक कफ। इसका सेफ्टी प्रोफाइल और डोसेज हर एज ग्रुप के लिए सूटेबल है। चिल्ड्रन 1 to 4 years 2.5 ml दिन में 3 दफा, चिल्ड्रन 5 to 12 years 5 ml दिन में 3 दफा और अडल्ट्स के लिए 10 ml दिन में 3 दफा। ये फॉर्म्युलेशन अल्कोहल फ्री, शुगर फ्री और नॉन ड्राउजी है, जो इसे पेशेंट्स के लिए सेफ और कंप्लायंट बनाता है। आई लीफ टी के रेगुलर यूज से पेशेंट को मिलती है सिम्टोमैटिक रिलीफ, इंप्रूव्ड एयरवे क्लियरेंस और बेटर ब्रीदिंग कंफर्ट।